अरे सर। अरे क्या हुआ भाई, वापस कैसे आया? अरे सर ट्रेन छूट गई इसलिए। ट्रेन छूट गई? हाँ सर। क्यों? सर इंतजार के चक्कर में रह गया मैं। इंतजार के चक्कर में रह गया? हंस रहे देख, आप भी इंतजार कर रहे हैं। 31 मई आएगी, तब रजिस्ट्रेशन कराऊंगा, तब पैसा दूंगा, तब आईबीसी बनूंगा, तो आपकी भी ट्रेन छूट जाएगी। नहीं छूटनी है। टीम अश्विनी दाने में अब भी डिसीजन लीजिए, अब भी कभी रजिस्ट्रेशन कराए जिसने भी वीडियो भेजी है। मिलते हैं ट्रेनिंग में।